ऐसे फल और सब्जी जो खुद बताते हैं कि मैं किस चीज के लिए फायदेमंद हूँ। नंबर 1 मशरूम। देखो मशरूम को काटने पर ये अंदर से हमारे कान जैसा लगता है और हैरानी की बात है कि मशरूम खाने से हमारे कान हेल्दी रहते हैं। नंबर 2 गाजर। अगर तुम गाजर की पूंछ वाले गोल हिस्से को देखो तो ये सेम हमारी आंख के गुल्ले जैसा लगता है और पता है गाजर खाने से आंख की रोशनी तेज होती है। नंबर 3 अंगूर। पता है अंगूर के गुच्छे हमारे फेफड़ों में मौजूद एल्वियोली जैसे दिखते हैं और अंगूर फेफड़ों के लिए होते भी बहुत ज्यादा फायदेमंद है। नंबर 4 अखरोट। अखरोट का डिजाइन सेम टू सेम हमारे दिमाग के जैसा होता है और अखरोट ही हमारे दिमाग के लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद चीज है। नंबर 5 टमाटर। जब तुम टमाटर को बीच में से काटते हो तब ये हमारे दिल जैसा नजर आता है। बाकी बात अब तुम समझ ही गए होगे कि ये हमारे दिल के लिए फायदेमंद होगा। नंबर 6 राजमा। अगर तुमने राजमा खाई हो तो तुमने देखा होगा कि इसका आकार सेम हमारी किडनी जैसा होता है, इसलिए इसे किडनी बीन्स भी कहते हैं। मतलब ये कि हमारे पास नॉलेज हो तो प्रकृति में मौजूद हर चीज खुद बताती है कि मैं